जानवरों के गजब कारनामे देखने के लिए रेडी हो जाओ और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना। सबसे पहले इस बंदर को हीरो बनना है, जिस कारण ये अपना दाढ़ी बनवा रहा है और दाढ़ी बनवाने के बाद टेक्नोलॉजिया और अब यहाँ पर डोगेश भाई और उसका मालिक चाइनीज पुल को पार करने वाले होते हैं और मालिक डोगेश भाई को बोलता है एक एक कदम फूक फूक कर चलना। जैसे ही डोगेश भाई अपना पहला कदम आगे बढ़ाता है तभी और अब यहाँ पर ये भाई डोगेश भाई के सामने जाकर सो जाता है और जैसे ही डोगेश भाई की नजर इस बंदे पर पड़ती है तभी